मैं और पीयू जा रहे हैं बिहार, है ना पीयू? तो हमने सोचा कि इसको कहाँ जा रहे हैं पीयू? पीयू कहाँ जा रही हो? क्या करोगी वहाँ पे? क्या करोगी? ये देखो धूप के चक्कर इसी तरह रात निकल जाएंगे हर जगह सोएंगे तब आगे रोजा तो नहीं लगेगा हाथी राजा कैसे आते हैं? नहीं मुरादाबाद में खाना नहीं मुरादाबाद में नहीं लखनऊ में खाना खाएगा हाँ तो खाने का पैसा मंगा के और इसको भेज मैं भेज दिया बोल दिया उनको अभी भेज हाँ देखो हम लाए हैं पीहू के लिए वाटरमेलन और पीहू यहाँ नाटक कर रही है। क्यों नहीं खाना? क्या चाहिए पीहू को? क्या चाहिए? छोला चखा नहीं आप साइड के लिए मांग रहे हैं पैसा में क्या लोगी पीहू? पैसे से क्या लोगी? अच्छा चाय लेंगे, चाय ले लेते हैं। चाय वाले भैया चाय कॉफी टमाटर सूप भैया एक चाय देना। इलीगल चीज है अब पीहू को पापा की याद आ रही है। मेरे ऊपर किस गंभा गया क्या हुआ? पीहू के बेबी बैग की आईज कहीं चली गई है। कहाँ गई? डॉक्टर के पास जा रही? ठीक है। देख रहा होता है कि हाँ क्या कंडीशन क्या है। चलो ये बैग है। हाँ भैया पीयू अब बहुत ज़्यादा इरिटेट हो रही है। घंटा वो 3 घंटा वो फ्लाइट से जाना हुआ तो वो देख रहा था उसमें बिना टिकट नहीं घुसने देता है साहब। देख लो इस लड़की को। कैसे? इधर देख के कैसे? क्या चाहिए? अरे नहीं गए थे लोग अंदर तो बहुत भीड़ था बहुत गंदा भीड़ था।
देवा तो सुविधा था ना ट्रेन में ऐसे क्या पीऊँ? करके रखो बस ऑर्डर कर देना जल्दी खोलो पानी पी लो। मामा बोले तो हम तो मामा बोलेंगे क्या बात है मेरा दोस्त बनेगा तो मामा हो गया तुम्हारा क्या खाना है पीयूँ? मोबाइल से भागना चार कार्ड मिलेगा बोलो करो गुस्सा गुस्सा करो पापा को दिखा रुको भाई पापा को दिखा बहुत पीयू को गुस्सा आ रहा है ऐसे से बात उठा क्या हुआ क्या हुआ वो देखो गुड तो फाइनली हम पहुंच गए मुजफ्फरपुर और अब पीयू की बदमाशियाँ स्टार्ट होगी बदमाशियाँ। अब दादी पास जा रहे कहाँ जा रहे हैं कहाँ जा रहे हैं दादू पास यस ओके गाइस तो आज के लिए इतना ही मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट